हेलो एवरीवन, आई होप यू ऑल आर वेल। सो लेट्स कंटिन्यू आवर यूपीएससी मेंस आंसर राइटिंग सीरीज। सो दिस इज द थर्ड क्वेश्चन। सो एज आई हैव टोल्ड यू, वी विल रीड द क्वेश्चन ट्वाइस एवरी टाइम व्हाइल यू आर गिविंग द यूपीएससी एग्जाम। अगेन आई विल से, ऑन दैट टाइम यू हैव टू रीड द क्वेश्चन एंड देन ओनली यू हैव टू मूव फॉरवर्ड। ओके, सो एमएसएमई इज रेफर्ड to as the growth engine of Indian economy. In light of these statement, discuss the challenges and solution pertaining to the MSME sector in India. Okay, so you know, in the first reading you will have the idea, okay, it is talking about MSME and something. So now that's why the second is important. Now you can highlight it more clearly, like refer to as the growth engine of Indian economy. Okay, so it is showing like, yeah, the question demand is ki you have to show it as a growth engine of Indian economy. In light of this system, discuss the challenges, okay, and what are the challenges MSME are facing and solution. So everything the question has demanded it from us. Okay, and it is a 15 marker question. You can give 10 minutes max to it while writing the answers. Fine, 11 minutes max to max, but 10 minutes it should be there. Okay, so again, as I have already told you in the previous questions also, you know, you should have three things at least in an answer. First is your introduction. Second is the body, which will include all those things. And third one is the conclusion. So all these three parts should be there in your answer writing. So it will make your writing more effective. And examiner will give you more marks. Okay, so now let's start with the introduction part. The micro, small and medium enterprises, because here it is written as MSME, so you can start like that also, but it's always good to, you know, elaborate at least once, not always, at least once, so that okay, examiner will come to know you know the full form of it and you are not bluffing in the upcoming lines. Okay, fine. So MSME sector is the second largest employment generation sector. Again, we have talked about the employment, so you can underline it. After agriculture and, okay, it is the second largest after agriculture and accounts for 45% of output in India. So this is the very big thing, like 45% output of India. Okay, so it always comes from some resources. If you want to quote, you can. Otherwise, see, when I was writing, I just have the data in my mind, but from where I have taken, it was not clear. Hence, I have not written. Okay, because see, you everyone will tell ideal you should write these those things. So I'm discussing it with you right now. But the thing is, when you are actually writing the answer, is it possible to have each and everything in your mind for each and every questions? Okay, so definitely not. And we have to manage accordingly only. So here we have, you know, in the introduction part itself, we have talked about the full form, we have talked about the employment generation, we have talked about the India output. So how important the introduction part is. Correct. So this will give a very positive feedback to the reviewer. Okay, the person who is checking your answer sheet. And it helps in industrialization of rural and, again, it should not be there. It happens when you think and, you know, keep writing. So of rural and backward areas, thereby reducing regional imbalance. Why I have written this line? See, the most of the MSME are in the rural areas generally. For those industries are rural areas. Like if you have to make a nut bolt, suppose a nut bolt. So it is not specific, like, because ये जो है ये खराब तो नहीं होगा ना नट बोल्ट, तो ऑब्वियसली बात है मैं इसको सिटी में महंगे रेंट में महंगी इलेक्ट्रिसिटी में लेके क्यों बनाऊं। मैं थोड़े रूरल एरियाज में चले जाता हूँ, मैं वहां से बनाऊंगा, फिर बाद में इसको जो है जहां मुझे देना होगा, जिस कंपनी को एक्सपोर्ट करना होगा, मैं कर दूंगा। ठीक है, तो ऑब्वियसली बात है सिटीज में क्या हो रहा है कि यहाँ पे रेंट बहुत ज्यादा है। ओके, आप यूपीएससी कोचिंग ही देख लें, दो दो लाख रुपए यहाँ पे आपको चार्ज कर रहे हैं, तीन तीन लाख रुपए चार्ज कर रहे हैं। ठीक है, तो वो यहाँ पर रेंट महंगा है, सब कुछ महंगा है, प्लस फिर वो आपको वहां पे अगर आप उस एरिया में रहें तो आपको थोड़ा फेमस होना आसान हो जाता है,
कि छोटे एरिया में आपके इंडस्ट्री को लोग ज़्यादा जानेंगे, अरे हाँ वहाँ पे इसकी इंडस्ट्री है। अब बड़े एरिया में आप देखिए, जो जितनी बड़ी बड़ी कोचिंग्स भी होती है वो फेमस होने के बावजूद जो है न्यूज़पेपर से लेकर हर जगह एडवर्टाइजमेंट डालती है, करोड़ों रुपए जो है वहाँ पे खर्च करती है। वो पैसा किससे लिया जा रहा है? स्टूडेंट से लिया जा रहा है। तो ये अलग ही तरीके का वेलफेयर है, मतलब इसे बोलते हैं खुद का वेलफेयर। सो दैट्स व्हाई आई हैव स्टार्टेड दिस इनिशिएटिव। खैर चलिए आगे चलते हैं कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट आप सबको हर चीज़ पहुँच जाया करे, आइदर इट्स द हिंदू न्यूज़पेपर और प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज और एनीथिंग एल्स। ठीक है, नाउ इट हेल्प्स इन इंडस्ट्रियलाइजेशन ऑफ, ये तो अब क्लियर हो गया होगा आपको। अब इसके बाद बात करते हैं सिग्निफिकेंस ऑफ एमएसएमई फॉर इंडियन इकोनॉमी। अब क्या सिग्निफिकेंस है? एमएसएमई कंट्रीब्यूट अराउंड 6% ऑफ मैन्युफैक्चरिंग जीडीपी एंड 24% फ्रॉम सर्विस एक्टिविटीज, सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, इट कंट्रीब्यूट्स अराउंड 45% ऑफ ओवरऑल एक्सपोर्ट फॉर इंडिया। सो दिस वर्ड फ्रॉम नीति आयोग ऑल्सो यू कैन गेट कि 45% ऑफ ओवरऑल एक्सपोर्ट फ्रॉम इंडिया। तो एमएसएमई इज एक्चुअली द पिलर फ्रॉम इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू, इंडियन इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू। अगेन इट लीड्स टू फाइनेंशियल इंक्लूजन एज स्मॉल इंडस्ट्रीज एंड रिटेल बिजनेस इन टीयर टू एंड टीयर थ्री सिटीज क्रिएट अपॉर्चुनिटी फॉर पीपल टू यूज बैंकिंग सर्विस एंड प्रोडक्ट्स। ऑब्वियसली बात है वहाँ पे क्या होगा कि बैंकिंग सर्विस और सब कुछ पहुँच जाएगी अगर इंडस्ट्रीज वहाँ पर हैं तो। ठीक है, तो अब यहाँ पे आपने क्या किया, यहाँ पे आपने कहीं ना कहीं फाइनेंशियल इंक्लूजन को भी आपने इंक्लूड कर लिया। आप देख रहे हैं आपने एम्प्लॉयमेंट तो इंक्लूड कर ही दिया था इंट्रोडक्शन में, आपने एम्प्लॉयमेंट तो यहाँ पे उसके बारे में बात कर ली, आपने आउटपुट के बारे में बात कर ली, आपने जो है एक्सपोर्ट रिलेटेड बात कर ली, इतने एक्सपोर्ट में काम आ रहा है, इतने सेक्टर मैन्युफैक्चरिंग इसमें काम आ रहा है, आपने फाइनेंशियल इंक्लूजन की भी बात कर ली ना। इट प्रोवाइड्स अपॉर्चुनिटी फॉर एंटरप्रेन्योर टू बिल्ड क्रिएटिव प्रोडक्ट्स। ऑब्वियसली बात है लाइक इफ यू हैव टू यू नो लाइक आई हैव गिवन यू द एग्जांपल ऑफ नट एंड बोल्ट, सो इफ यू स्मॉल स्मॉल कंपोनेंट इफ यू कैन मैन्युफैक्चर इन एमएसएमई, सो इट विल गिव यू नो दैट यू कैन बिल्ड अ क्रिएटिव प्रोडक्ट। सपोज यू कैन क्रिएट एनी क्रिएटिव प्रोडक्ट एंड इट कैन बी यूज्ड इन सम अदर मेजर मशीनरीज और समवेयर एल्स। ओके, सो अगेन दैट इज द इम्पॉर्टेंस ऑफ इट। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द इशूज एंड द चैलेंजेस। सो फ्रॉम दिस क्वेश्चन नाउ इट इज वेरी मच क्लियर लाइक वाट रेफर टू एमएसएमई वी हैव टॉक्ड अबाउट। ओके, एंड द ग्रोथ इंजन ऑफ इंडियन इकोनॉमी, सो वी हैव टॉक्ड अबाउट ऑल दोज थिंग्स, 45% दीज डेटाज आर देयर एंड इट लीड्स टू फाइनेंशियल इंक्लूजन, सो वी हैव कंप्लीटेड इंक्लूडेड दोज पॉइंट हियर वेरी इफेक्टिवली। Now issues and challenges of MSME. So 90% of MSME depend on informal source of funding. So funding is not very you know formal. So you know 90% of the source of funding is informal. Fine. Lack of sufficient collateral and high capital needs. See, ऑब्वियसली बात है कि जब भी आप कुछ स्टार्ट करोगे तो आपको हाई कैपिटल नीड्स तो लगेगी वहाँ पर, और एक तो आपका इनफॉर्मल वे ऑफ फंडिंग है तो ये एक बहुत बड़ा इशू हो जाता है। लैक ऑफ सफिशियंट कोलेट्रल्स, कि जो वहाँ पे स्टार्ट करें कोलेट्रल मतलब कि आप कुछ दें बैंक को गिरवी रखिए उसके अगेंस्ट वो आपको कुछ दे पैसा दे, तो उसके लैक ऑफ कोलेट्रल्स होते हैं। अब जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ हो गई हैं वो तो कुछ भी अपने गिरवी रख के बहुत हाई अमाउंट लोन पे ले सकती हैं। ठीक है, प्लीज अभी माल्या के बारे में मत सोचने लगी, अरे सर भाग जाते हैं, वो अलग चीज़ है, एक दो होते हैं लेकिन यू कांट ब्लेम एवरीवन, क्योंकि दिस इज यू नो वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू कि लोग खुद पार्टिसिपेट करें। ठीक है, इसके बाद लैक ऑफ सफिशियंट कोलेट्रल, ये हो गया आपका डिफिकल्ट फॉर एमएसएमई टू सेल प्रोडक्ट टू गवर्नमेंट एजेंसीज। ऑब्वियसली बात है उतना पूरा टाई अप नहीं होता, बड़ी बड़ी कंपनीज होती है वहीं से प्रोक्योर कर लेते हैं, या फिर इतना इनके पास क्या होता है कि अब भी तो थोड़ा जीएसटी वगैरह आ गया, वरना वो इतने ज़्यादा वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर होते हैं कि आपको ये कंप्लायंस होना वो कंप्लायंस होना फिर आप फाइल करें, इतना प्रोसीजर किसी को पता नहीं होता। और इनके पास क्या होता है कि मैन पावर, हाँ एक पॉइंट और लिखा जा सकता था कि इनका जो मैन पावर होता है वो इतना इनके पास इनकम नहीं होती है कि ये आपको हर जगह अपने लोगों को लगा के रखे कि दो लोग गवर्नमेंट एजेंसी से बात करेंगे कि इधर करेंगे उधर करेंगे, तो वो भी एक चीज़ होती है ना कि कैपिटल फाइट होती है इनके पास बहुत ज़्यादा। फिर सॉल्यूशन टू टैकल एमएसएमई कंडीशन, अभी सॉल्यूशन
की लॉन्च ऑफ 59 मिनट लोन पोर्टल टू इनेबल इजी एक्सेस टू क्रेडिट एमएसएमई। ये इंपॉर्टेंट चीज है, आपने हो सकता नाम ही ना सुना हो, 59 मिनट लोन पोर्टल, ठीक है। इसके बाद 2% इंटरेस्ट सबवेंशन फॉर ऑल जीएसटी रजिस्टर्ड एमएसएमई ऑन फ्रेश और इंक्रीमेंटल लोन्स। सो दिस इज अ गुड थिंग इफ यू आर जीएसटी रजिस्टर्ड, सो यू विल गेट फ्रेश एंड इंक्रीमेंटल लोन ऑन 2% सबवेंशन। 2% सबवेंशन मींस व्हाट, कि सपोज करिए अभी जो लोन है प्राइवेट सेक्टर को किसी काम के लिए 13% पे मिल रहा है, ठीक है, बट अभी जीएसटी आप लिए हुए हैं प्रॉपर, आप प्रॉपर टैक्स भी भर रहे हैं, काम कर रहे हैं, तो आपको 2% कम हो जाएगा 11%। और ये ऑब्वियसली बात है, बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है, क्योंकि देखिए ये तो अभी आपको छोटा समझ नहीं आ रहा होगा। सपोज करिए कि आपने यहाँ पर जो है 10 करोड़ रुपीज़ लोन लिया, तो इसका 13% कितना होता है 1.3 करोड़, और 11% कितना होता है 1.1 करोड़, मतलब 20 लाख रुपीज़ बचे हैं ना आपके। बहुत इंपॉर्टेंट बात हो जाती है ये 2% भी जो सबवेंशन है। तो ये नहीं सोचना है हमें कि 2% 1%, जब उसको वैल्यू आप बढ़ाएं, खुद अपना डेटा एनालाइज करें, तब आपको इसकी इंपॉर्टेंस अच्छे से पता चलेगी, ठीक है ना। पब्लिक सेक्टर कंपनीज नाउ कंपलसरी प्रोक्योर 25% इंस्टेड ऑफ 20% फ्रॉम टोटल परचेज ऑफ एमएसएमई। यस, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप लिया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। अभी जैसे मान लीजिए बड़ी कंपनी की हम बात कर रहे हैं, BHEL है, NTPC है, ONGC है, इनफैक्ट रेलवेज है, बहुत सारी है, अलग अलग हैं। तो अब ये जो है इनको अगर मान लीजिए कुछ प्रोक्योर करना है कोई भी सामान, तो उसका एटलीस्ट 25% इन्हें एमएसएमई से ही करना होगा इंडियन। उसके बाद आप फॉरेन से इंपोर्ट करें, जो करना है करें, लेकिन भैया इतना तो आपको इंडियन एमएसएमई से करना है। तो ये बहुत बड़ी बात हो जाती है, क्योंकि इन सबका बजट ही होता है 1000 करोड़। अब 1000 करोड़ 250 करोड़ का ये एमएसएमई से खरीदेंगे, ये सब खरीदेंगे, ऑब्वियसली बात है हमारा एमएसएमई बूस्ट होगा, ठीक है। इसके बाद गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस जेम पोर्टल जो है, जेम पोर्टल के बारे में सुना होगा आप सबने, प्रोवाइड्स ट्रांसपेरेंसी इन प्रोक्योरमेंट एंड फैसिलिटेट एमएसएमई टू डायरेक्ट रीच आउट टू द बायर्स, ठीक है। नाउ डबलिंग द कैप ऑन कोलैटरल्स फ्री लोन टू 20 लाख फ्रॉम करेंट 10 लाख। अब ये भी एक बड़ी चीज हो जाती है कि डबल कर दिया गया, जिसमें कोलैटरल होते नहीं है इन सबके पास, तो इसीलिए गवर्नमेंट ने कोलैटरल फ्री कर दिया कि चलो कम से कम 20 लाख तक तो आपको दे देंगे, ठीक है। एक्सटेंडेड टू बोरोवर फॉलिंग अंडर मुद्रा स्कीम SSG और MSME। तो अब इस सबको ये कर दिया, तो इससे एक चीज ये पता चल गई, क्योंकि मुद्रा स्कीम SSG MSME के साथ साथ इन पे भी है, तो एग्जामिनर को ये भी पता चलेगा लिखने से कि चलो ठीक है, अब आपने दो ही तो वर्ड लिखा है मुद्रा स्कीम SSG, कोई बहुत ज्यादा इसके बारे में ब्रीफ भी नहीं किया, फिर उन्हें आइडिया होगा कि हाँ ही हैज द कंप्लीट नॉलेज ऑफ ऑल दोज थिंग्स, ठीक है। सिर्फ ये नहीं है, अगर आप MSME SSG भी पूछ लेते तो भी शायद इसको सब कुछ पता था, एक ये व्यू बन जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें कंक्लूजन पार्ट की, ठीक है, ऐसे हाल की लास्ट में जाना नहीं चाहिए, बट ठीक है यहाँ पे एक लाइन पेज बचाना है तो कर लेता है इंसान, बट हाँ ये लास्ट में इस तरीके से नहीं, आप पहले ख़त्म कर सकते हैं। बट ऑब्वियसली बात है, जब इंसान खुद आंसर राइटिंग कर रहा तो उतना मतलब वर्ड लिमिट अगर मान लीजिए आपकी 250 है, तो आप चाहेंगे कि नहीं ठीक है 10-20 अगर आगे ब्रीच भी हो गई तो चलेगा, ठीक है। सो द जनरल फाइनेंशियल रूल 2017 अमेंडमेंट टू डिसअलाउ ग्लोबल टेंडर इन गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट अप टू 200 करोड़ अंडर आत्मनिर्भर भारत एंड 300,000 करोड़ कोलेट्रल फ्री असिस्टेंस स्टिमुलस इज द वे फॉरवर्ड टू मेक MSME रोबस्ट। मीन्स यहाँ पे क्या चीज बात हो रही है, क्या कहा गया है कि देखिए अब जो 200 करोड़ से जो बड़े प्रोजेक्ट है उस पर ही ग्लोबल टेंडर लगेगा, आप समझ रहे हैं इस बात को, उसी पे बस ग्लोबल टेंडर लगेगा, और 300,000 करोड़ का कोलेट्रल फ्री असिस्टेंट दिया जाएगा। जैसे 20 लाख तो एक को दे रहे हैं ना, तो ये बहुत बड़ी बात है, 300,000 करोड़ कोलेट्रल फ्री असिस्टेंट दे रहे हैं हम, 200 करोड़ के ऊपर ही ग्लोबल टेंडर ले रहे हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें क्या होगी कि असिस्ट करेगी एमएसएमई को। अब अगर इनका मान लीजिए कि कोई इनको टेंडर निकालना है कि मुझे जो है 150 करोड़ का सामान खरीदना है, ये ग्लोबल टेंडर नहीं निकाल सकते कि चाइना या कहीं से कोई कंट्री आ जाए, इनको भैया इंडिया में से देखना पड़ेगा, आप यहाँ से लो, या टेंडर बड़ा अमाउंट है तो बात अलग है, क्योंकि ये भी चीज़ें होती नहीं, जरूरी नहीं हर टेक्नोलॉजी और सब कुछ एमएसएमई के पास हो गई, तो ऑब्वियसली बात है ऐसे में आप बाहर से लो, बट ऑब्वियसली बात ऐसी चीज़ों का कॉस्ट भी ज़्यादा होगा, या फिर ज़्यादा इंपॉर्टेंस है तभी आप जाओगे लेने के लिए, ऐसे टाइम पास में तब खरीदोगे नहीं। तो ये चीज़ें होती हैं, तो ये जो है एक वे अहेड में सीधे यहाँ पे कंक्लूजन दे दिया है कि जो ग्लोबल टेंडर है 200 करोड़ के अप टू, वो डिसअलाउ करता है आत्मनिर्भर भारत जो है, इससे क्या होगा एक आत्मनिर्भर भारत बनेगा कि आप जो एमएसएमई से लेंगे एंड 3 लाख करोड़ कोलेट्रल फ्री, तो इसे असिस्टेंस दे रहे हैं, तो ये स्टिमुलस है,
कि द वे फॉरवर्ड टू मेक एमएसएमई रोबस्ट. फाइन, सो आई होप यू यू आर लाइकिंग द सीरीज. सो प्लीज डू लाइक एंड सब्सक्राइब सो दैट आई कैन कंटिन्यू विथ इट. ओके, थैंक यू वेरी मच. जय हिंद.